गाइस, वेलकम टू माय चैनल। ये मेरा फर्स्ट वीडियो है, तो फिर इसको आपको सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और अच्छा लगे तो लाइक करना है। और आज मैं एक खराब अलार्म क्लॉक पे वीडियो बनाने वाला हूँ, तो फिर स्टार्ट करते हैं। हाय गाइस, ये रही मेरी टूटी फूटी अलार्म क्लॉक। टूटी फूटी मतलब ख़राब है। वैसे कि ये बहुत सस्ती और अच्छी है, पर ये मेरे छोटे भाई ने ख़राब कर दी। हाँ, तो फिर आपको यहाँ पे 12 से लेकर 11 तक सारे नंबर्स देखने को मिल जाते हैं। और पीछे भी बटन है। अगर आप इस बटन को ऐसे कुछ रोल करेंगे तो फिर आपको एक मेटल का हैंड यहाँ पे दिख रहा है, वो भी रोल होएगा। ये अच्छी अलार्म है, पर मेरे छोटे भाई ने खराब कर दी, या फिर पता नहीं। हाँ, तो फिर अगर आपको ये अलार्म अच्छी लगी तो फिर ये बहुत सस्ती है, आप खरीद लें। आपको बहुत इजीली शॉप पे मिल जाएगी, पर सेम टू सेम नाम नहीं सके, पर इसमें कुछ और भी होगी, आप अंकल को बोलना। बहुत ही अच्छी है ये। जितना टाइम रखेंगे उतने बजे ही अच्छे से वर्क करेगी। और अगर आप इसके बटन को कुछ ऐसे पीछे लेते हैं तो फिर इसके ये दोनों हाथ हिल जाएंगे। देखा आपने, मैंने दोनों हैंड 12 पे कर दिए। और इसका कुछ सेल, जैसे अगर आपको सेल इसका लगाना है तो फिर आपको कुछ प्लस माइनस करके बनाना पड़ेगा, आपको भी पता था। हाय हाँ, तो फिर ये रहा एक सेल और ये रही अलार्म क्लॉक। हाँ, सेल के माइनस वाले साइड को आपको इधर लगाना है। इधर देखिए, कुछ ऐसा बना होगा, आपको दिख नहीं रहा होगा, कुछ सी और फिर ऐसा बना होगा। उस साइड आएगा प्लस मतलब माइनस, और उसकी दूसरी साइड आएगा प्लस। ये आपने देख लिया कितनी इजीली ये सेल लग गया। और ये इसके ऊपर का बटन ऐसा करेंगे तो ये बंद होएगी, और ऐसा करेंगे तो ये चालू होएगी। मैं एक बार ट्राई कर लेता हूँ, वापस से अगर ये चालू करता हूँ। चलो देखते हैं ये चालू है। आपने देखा, इसमें से कुछ आवाज़ आई, पर इसमें से ऐसी आवाज़ नहीं आती। ये तो मेरी अलार्म क्लॉक खराब है, तो फिर इसमें कुछ ऐसी आवाज़ आती है गाइस। और आपको ये इजीली कोई भी शॉप पे मिल जाएगी। और गाइस, हम झूठ नहीं बोलते, प्लीज़ प्लीज़ हमारी बात माने, हम झूठ नहीं बोल रहे, सच्ची में बहुत मस्त है। इसके लिए खरीद लिए। तो फिर आज का वीडियो अभी ख़त्म होता है।
हफ्ते में ही ख़त्म होता है। इस वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय।